तो हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों यदि आपके भी मोबाइल में आपका वॉल्यूम बटन डाउन अप हो रहा है तो इसका मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। या रेडमी के फ़ोन में, रियलमी में, सैमसंग में, सभी मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रहा है, वॉल्यूम बटन अप और डाउन हो रहा है। तो मैं इसका सॉल्यूशन बताऊँगा, 3 ऐसा तरीका बताऊँगा जिसको आपको करना है। उसके बाद आपका यह वॉल्यूम अप डाउन का प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो यदि आपको भी अपना प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको पहला बताता हूँ। दोस्तों यदि आपका भी वॉल्यूम अप डाउन बहुत ज़्यादा हो रहा है हमेशा, तो यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो 3 तरीका बताऊँगा। पहला आपको सेटिंग करना है, तो सेटिंग में आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो सर्च कर देते हैं। लास्ट वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, उसे आपको ज़रूर देखना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो ये आपके फ़ोन में बंद होगा तो इसे आपको ऑन कर देना है और यहाँ पर आपको इसको बीच में रखना है। यहाँ पर चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग को बीच में यहाँ पर इसे कर देना है। इससे भी आपका यह प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा, वॉल्यूम अप डाउन नहीं होगा। तो इससे आपको करके अब आपको बैक आना है। अगर आपके फ़ोन में इसी से ठीक हो जाता है तो आपका समझ लिए ठीक हो गया। बहुत ज़्यादा चांस इसी से रहता, किसी से ठीक हो जाता है। तो आपको अगर बाय चांस किसी के इससे नहीं ठीक होता है तो आप अपने मोबाइल में एक ईयरफोन लेकर उसमें आप इसमें करके आप ईयरफोन लगाते उसे इधर उधर करेंगे तो वह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। वह भी आप करेंगे तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आपको वॉल्यूम अप डाउन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि आप ईयरफोन लेके उसमें पूरा उसे अच्छे से इधर उधर करेंगे तो ठीक हो जाएगा। यदि इससे भी नहीं आता तो सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ, वो आपको करना 100% आपका यह ठीक हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना, अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना। आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगा, गारंटी के साथ कहता हूँ। एक बार यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन दिया है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका ये वॉल्यूम अप डाउन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बस आपको यही 3 प्रोसेस करना है। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि आपका कौन से तरीके से ठीक हुआ। मैंने आपको 3 तरीका बताया हूँ। एक या सेटिंग ऑन करना है, एक अपन मोबाइल को रीस्टार्ट करना है और एक अपन ईयरफोन को लेकर ईयरफोन जिसमें लगाते इधर उधर करेंगे तो वह ठीक हो जाएगा। या तीनों आपको अप्लाई करना है। तो आप कमेंट करके बताइएगा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। यदि आप अपन मोबाइल को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो यह वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर